Hello everyone. Today we are going to learn the letter sounds of alphabets in group 5 of Jolly Phonics. The first sound is Z. Z. So Z says Z. Z. Zap. Zip. Zebra. Zero. Zoo. Zip. The next sound is Wah. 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 W says Wah. And the words are web, wet, wing, wig. Next sound is uh, mm, mm. Song, king, wing, ring. Next sound is v, v, v. Van, win, west, vote. Look at the lip movement. जैसे जैसे जो जो साउंड्स जिस लिप मूवमेंट से प्रोनाउंस हो रही है उनके इनिशियल जो वर्ड्स आ रहे हैं उनकी जो इनिशियल साउंड्स हैं वो भी उसी तरीके से प्रोनाउंस हो रही है. फॉर एग्जाम्पल व व तो जब हम वैन बोल रहे हैं तो इनिशियल लेटर की जो लिप मूवमेंट है प्रोनाउंस करने की वो भी वैन आ रही है. द नेक्स्ट साउंड इज ऊ ऊ ऊ. बुक, कुक, लुक, टुक, फुट, पुअर. And the next sound is ooh. Moon, fool, cool, mood, soon. So अब हमें इस बात से एक बात और क्लियर होती है कि हम जॉली फोनिक्स में साउंड्स पढ़ते हैं ना कि अल्फ़ाबेट्स. फॉर एग्जाम्पल अब हमने ग्रुप 5 में दो साउंड्स पढ़ी ऊ एंड ऊ, जबकि जो इनकी लेटर फॉर्मेशन है वो दोनों की डबल ओ है, लेकिन साउंड्स पढ़ी ना हमने ऊ एंड ऊ. तो हमें बस साउंड्स के ऊपर फोकस करना है इनिशियली. And if you like my video, do subscribe my channel for the continuity of the phonics learning. Thank you.